রাজ্যে ধরতি আবহাওয়া জনভাগিদারী অভিযান চলছে জেলা ভিত্তিক তাই আজ দেখা গেল যে রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বানিক সাহা তিনি গোবিন্দ কমিউনিটি হলে বেলবাড়ি আর ব্লক মহকুমায় ধরতি আবহাওয়া জনভাগিদারী অভিযানে জেলা পর্যায়ে মেকা প্রচার অভিযানে অংশগ্রহণ করেছেন জনজাতিদের জনজাতি কল্যাণ দফতরের উদ্যোগে এই অনুষ্ঠানটির আয়োজন করা হয়েছে যেখানে মন্ত্রী টিঙ্কুরায় উপস্থিত ছিলেন ধরতি আভা জন ভাগিদারি অভিযান কিন্তু চলছে গোটা রাজ্যের প্রত্যেকটি জেলায় ঠিক তেমনি আজ দেখা গেল জিরানিয়া মহকুমাতেও কিন্তু জিরানিয়ার গোবিন্দ কমিউনিটি হলে কিন্তু এই ধরতি আভা জন ভাগিদারি অভিযানের আয়োজন করা হয়েছে তবে আজকের এই অনুষ্ঠান থেকে কি বলছেন মুখ্যমন্ত্রী শোনাবেন और माननीय प्रधानमंत्री जी 2014 में जब प्रधानमंत्री के दायित्व तो लिए तब से हमने देखा खास करके ये जो हमारा जनजाति भाई बहन है उनके लिए जिस तरह उन्होंने स्कीम बनाया एक के बाद एक स्कीम उसका सेचुरेशन पॉइंट होना चाहिए खाली वहाँ से घोषणा हुआ है वो नहीं सबके पास ये पहुँचाना चाहिए और इस तरह अभी जो जनजाति है आभा उत्कर्ष जो ग्राम जो अभियान ये शुरू हुआ है सभी जगह सबको आप देखे हो अभी आज जो कार्यक्रम हुआ यहाँ पर किस तरह स्कीम का हर चीज़ को हमने दिया ये अभी पूरा गांव में हमने देखा जो सभी गांव में ये बेनिफिशियरी स्कीम मैंने किस तरह पहुँचा रहा है और ये माननीय प्रधानमंत्री जी चाहते हैं पहले हम लोग फॉर एग्जाम्पल मैं कहना चाहता हूँ पहले थ्री परसेंट जल जीवन मिशन में नल से जल्द अभी हम का जनजाति एरिया में 85 फाइव परसेंट ऑलरेडी नल से जल का बंदोबस्त है यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी का सवाल है यहाँ पर एस टी सर्टिफिकेट का सवाल है यहाँ पर आ, बाकी जो योजना जो है माननीय प्रधानमंत्री जी जो माननीय प्रधानमंत्री जी जैसे जो कार्ड बनाया स्वास्थ्य के लिए वो स्वास्थ्य देने के लिए प्राइम मिनिस्टर आवास योजना से शुरू करके सभी चीज़ में आज यहाँ पर हम लोग और मैं समझता हूँ इससे सब में जो हम लोग का सोच रहे हैं पाँच साल तक ये चलेगा ये अभियान और आ, ये सब खुश है और जनजाति का जो उन्नयन के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी जिस तरह सोच रहे हम भी মুখ্যমন্ত্রীর বক্তব্য তিনি বললেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী যে স্বপ্ন দেখছেন ভারতকে নিয়ে সেই স্বপ্ন অবশ্যই হবে এবং এ ধরনের কর্মসূচি জনজাতিদের আরো এগিয়ে নিয়ে যাবে এবং প্রধানমন্ত্রী হিসেবে দায়িত্ব গ্রহণ করার পর থেকেই তিনি প্রতিনিয়ত জনজাতিদের নিয়ে চিন্তা ভাবনা করছেন সে কথাই আজ তুলে ধরলেন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা নিয়ে নিচে ছোট্ট একটি বিজ্ঞাপন বিরতির সঙ্গে থাকুন